चैनल में। तो दोस्तों आज हम एलोपैथिक की कुछ बेस्ट मेडिसिन लाया हूँ जो आज सर्दी खांसी जुकाम हो रहा है और खांसी बार बार आता है और वीकनेस, हाथ पैरों में दर्द होने लगते हैं, तो उनके लिए हम दवाएं लाए हैं। तो दोस्तों हमारे इस स्क्रीन पे जो मेडिसिन टिक कर रहे हैं उसको आप मेडिकल से और डॉक्टर की किसी सलाह से लेना, तो आपको 100% रिजल्ट मिलेगा। तो दोस्तों वो मेडिसिन हम अपने स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। तो दोस्तों ये मेडिसिन अपनी है एलोपैथ की। तो फर्स्ट मेडिसिन जो है अपनी सिरप में है कफ्टोन सिरप। ये सिरप 5-5 ml सुबह शाम पीना है। तो दोस्तों आपकी इससे खांसी बंद हो जाएगी। दोस्तों हमारी मेडिसिन जो आती है टैबलेट फॉर्म मोन्टास एल लेवोसेट्राजिन एंड मोंटेग्लूकोस्ट। ये टैबलेट आपको रात में सोते समय लेना है, रोज़ 4 दिन कंटिन्यू लेना है। आपकी खांसी के साथ जो कुछ कफ वगैरह हो वो सब ख़त्म हो जाएंगे। तो दोस्तों ये एक एनाल्जेसिक टैबलेट्स हैं जो चेस्ट एंड कोल्ड के नाम से आता है। दोस्तों इसको सुबह शाम एक गोली, और हमारी दूसरी मेडिसिन जो है ये भी आप इसी के साथ सुबह शाम एक गोली खाएंगे। और तीसरी मेडिसिन जो है ये रात में सोते समय लेना है आपको। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगे। 100% रिजल्ट है दवाओं का। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें। दोस्तों थैंक यू, धन्यवाद।